Good morning, dear students. Today we are going to discuss the new chapter of geography. Chapter 4 is the agriculture. In this chapter we are going to discuss about the Indian agriculture. So in this chapter we are going to discuss about the different types of farming. Actually there are three types of farming. These are our primitive subsistence farming. Second is our intensive subsistence farming, and third is our commercial farming. So this chapter consists of the three types of the farming: primitive subsistence farming, intensive subsistence farming, and commercial farming. Next we are going to discuss about the different types of cropping pattern in India. These are the rabi crops, kharif crops, and the jayad crops. Except this, we are going to discuss about the different major crops. These major crops also consist of the three parts. These are our food crop, second is our food crop other than grains, and next is our non-food crops. And the last concept of this chapter is technological and institutional reforms. Except this, we will also discuss the impact of globalization on agriculture. Our food security, it has been excluded by the CBSC since last years. So these are the different concept or content of this chapter that we are going to discuss. Mainly in this chapter we are going to discuss about the five content. The very first is type of farming, second is cropping pattern, third is major crop, fourth is technological and institutional reforms, and fifth is our impact of globalization on agriculture. So let's start the chapter. As the name indicates, agriculture. My dear student, you are well aware that India is an agriculturally important country because 2/3 of its population still engage in the agricultural activity, or you can say that primary activities. So as you are aware, agriculture activity or the primary activity that is just related to the production of the food that we consume. Except this, our primary activities or the agriculture, it also provide the raw material to the different types of the industry. Means our agriculture sector, it is the supplement of the manufacturing, or you can say that the secondary sector as well as the tertiary sector. Means it is the base of the secondary and the tertiary sector, because if there is no raw material in the industries, then industries can't produce anything and we can't even predict of the tertiary activities. So agriculture is the most important activity. As you are aware, agriculture is an old activity also, because if we just recapitulate the previous classes, in the sixth standard we discuss about the primitive man. We discuss that the primitive man in the beginning, he was a hunter-gatherer. After that, he just identified the different types of the plant in different region in different seasons. So when they recognize that these plants are the edible, these are the different plant that grow in a particular season in particular region, he just
stay at that place and he started the farming activity. So the main purpose of farming activity for the primitive man is just only to subsistence, only to fulfill their requirement or their need, means only to meet their hunger. Yani ki apni bhook ko shant karne ke liye usne jo hai kheti karna shuru kiya tha. After that he also identified the different types of the animals that were beneficial for them. Still in the agriculture field, we also domesticate the different animal that is helpful for us. So with this point of view, our agriculture is an old activity. So over these years, cultivation method has changed significantly. From time to time, our cultivation method, our farming method, they change. Why they change? Actually, they change due to the three reasons or due to the three factors. The very first is characteristics of physical environment. It means in which physical environment we are living. So the agriculture pattern or type of farming also depend on the physical environment of a particular place. For example, the people who are living in the mountainous area, they have the different types of the farming system. And the people who are living in the plain area, they have the different types of the farming system. In the same manner, the people who are living in the desertic area, they have the different types of the farming system. Means our physical environment directly affect the farming system. Second thing is the technology. Means in a particular region, which types of the technology is emerged or developed, or how many farmers are capable to use the modern technology. In the ninth standard, in the eco syllabus, you discuss a concept, the story of village Palampur. In that story of village Palampur, you discuss about the different agricultural activity. In that system, you also discuss about the Green Revolution. So when we discuss about the Green Revolution, we discuss that the Green Revolution only successful in the Punjab, Haryana and Western UP. Why? Because the farmer of these region, they are capable, they are strong enough to use the modern technology or modern equipments. So that's why. So which types of the technology is occurred in your area, it also change your farming system. And third is the socio-culture practice, means in which society we are living, which types of the culture is there, and in that culture, which types of farming is most suitable or most prevalent. For example, we are living in the northern plain of India, particularly we are living in the Punjab and Haryana region. In the Punjab and Haryana region, you will come to know that here, the farmer, they are more comfortable in growing of the wheat and rice. So this is the socio-culture impact here. If you visit the West Bengal region, you will found that in that region, people are enough strong, or people feel themselves safe to grow the rice. So at that time, they are comfortable in the growing of the rice. If you visited the Assam, you will found that the tea, they are comfortable in the production, in the cultivation of the tea. If you visit the Maharashtra region, they are comfortable in the cotton cultivation. Means our socio and cultural scenario also affect the farming system. So with this point of view, in India mainly there are three types of the farming system. So the very first concept of this chapter is types of farming. Which types of farming people are engaged in this area? So in this area, people are engaged in the very first is primitive subsistence farming. As its name indicate, primitive. यानि कि जैसे पहले आदि मानव जो था, शुरू का जो व्यक्ति था, वो कैसे खेती किया करता था? केवल अपने भरण पोषण के लिए. और इसी प्रकार से इस फार्मिंग को सब्सिस्टेंस फार्मिंग कहा जाता है. सब्सिस्टेंस का मतलब होता है लाइवलीहुड, आजीविका कमाना. यानी कि ये जो खेती है केवल और केवल अपना पेट भरने के लिए की जाती है, अपनी रिक्वायरमेंट के लिए की जाती है. आपकी जितनी रिक्वायरमेंट होती है, आप उसी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जो है प्रोडक्शन यहाँ पे करते हैं. यानी कि ये केवल जो है आपकी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जो खेती की जाती है उसको हम कहते हैं
primitive subsistence farming. As its name indicate, in this type of the farming, people use the primitive method. So what are these? This type of farming is still practiced in few pockets of India. ये केवल इंडिया के कुछ ही पार्ट्स में, कुछ ही पॉकेट्स में आपकी जो है आज भी जो है चलती है, आज भी प्रैक्टिस की जाती है. प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस एग्रीकल्चर इज प्रैक्टिस ऑन स्मॉल पैचेज ऑफ लैंड. इसकी सबसे पहली जो विशेषता है, सबसे पहली जो करेक्टरिस्टिक्स है वो क्या है कि ये खेती जो है केवल स्मॉल पैचेज ऑफ लैंड, जमीन के छोटे छोटे टुकड़ों पर की जाती है विद द हेल्प ऑफ प्रिमिटिव टूल. किसकी सहायता से? जो पुराने औजार हैं हमारे, जैसे कि हो डाव, यानी कि जैसे हल होता था, प्लो होता था, जैसे पहले स्टिक होती थी, जैसे खोदते थे जमीन को, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से जो खेती की जाती थी हो एंड डाव का प्रयोग इसमें किया जाता है. ऐसे ही डिगिंग स्टिक का प्रयोग इसमें किया जाता है, यानी कि ये कस्सी की तरह आपका होता है. तो इस प्रकार से यहाँ पे जो है प्रिमिटिव टूल्स आपके यूज किए जाते हैं. पहली कैरेक्टरिस्टिक क्या है बेटा? इट इज जस्ट प्रैक्टिस ऑन दिस स्मॉल पैचेज ऑफ लैंड. दूसरी कैरेक्टरिस्टिक क्या है? इन दिस टाइप ऑफ द फार्मिंग प्रिमिटिव टूल्स आर यूज्ड. और थर्ड क्या है? फैमिली और कम्युनिटी लेबर. यहाँ पे हम बाहर से लेबर को हायर नहीं करते हैं, केवल परिवार के जो सदस्य हैं या एक समुदाय के जो सदस्य हैं वही अपने खेतों में मेहनत करते हैं, और उन्हीं की मेहनत से जो भी उगता है, जो भी फार्मिंग आपकी की जाती है, जो भी आपकी कल्टिवेशन की जाती है, वो उनके लिए सफिशियंट रहती है. वो बाहर से लेबर को हायर नहीं करते. सीधा सा मतलब है बेटा, वो अपना पेट भरने के लिए, अपनी आजीविका को कमाने के लिए इस प्रकार की खेती करते हैं. दिस टाइप ऑफ फार्मिंग डिपेंड्स अपॉन मॉनसून. इस टाइप की फार्मिंग में जो है किसान जो है आज भी किसके ऊपर डिपेंड रहता है? मॉनसून के ऊपर डिपेंड रहता है. नेचुरल फर्टिलिटी ऑफ द सोइल और किसके ऊपर डिपेंड रहता है? कि जो लैंड की नेचुरल फर्टिलिटी है उसके ऊपर डिपेंड रहता है. सूटेबिलिटी ऑफ अदर एनवायरमेंटल कंडीशन और जो अदर एनवायरमेंटल कंडीशन है एनवायरमेंट की आपकी, कि भाई एनवायरमेंट किस तरह का है. ऐसा तो नहीं है कि वहां पे फ्लड आ गई हो या फोग पड़ गई हो या तूफान आ गया हो या कोई और नेचुरल कैलिमिटी आ गई हो. ये सारी की सारी चीजें जो हैं आपकी जो हैं प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग को जो है अफेक्ट करती हैं. सो दीज आर द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग. द वेरी फर्स्ट इज इट इज जस्ट प्रैक्टिस ऑन द स्मॉल पैचेज ऑफ लैंड. सेकेंड इट इज प्रोड्यूस और डन with the primitive tools like hoe, dow and digging stick. Third, in this type of farming, family or community labor is oriented. Fourth, farmer are still depend on the monsoon. Fifth, farmer are also depend on the natural fertility of the soil and suitability of the other environmental condition. So these are the five characteristics of the प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग. अब यहाँ पे आपने अगर थोड़ा सा अगर आपके माइंड में क्लिक हुआ हो तो आपको यहाँ पे ये लगेगा कि सर ये सारी करेक्टरिस्टिक्स तो आपकी जो हैं शिफ्टिंग कल्टीवेशन में भी होती हैं. शिफ्टिंग कल्टीवेशन में क्या होता है? स्मॉल पैचेज ऑफ लैंड पे आपकी खेती होती है. दूसरा, वहाँ पे भी प्रिमिटिव टूल यूज होते हैं. तीसरा, वहाँ पे भी फार्मर मानसून के ऊपर डिपेंड होते हैं. वहाँ पे भी नेचुरल फर्टिलिटी ऑफ सॉइल के ऊपर डिपेंड होते हैं. वहाँ पे भी एनवायरमेंट के ऊपर डिपेंड होते हैं. तो बेटा प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस जो फार्मिंग है, दिस इज नोन एज द डिफरेंट नेम इन इंडिया एज वेल एज इन द वर्ल्ड. तो प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग इज आल्सो अ टाइप ऑफ द शिफ्टिंग कल्टीवेशन, यानी कि ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन का भी एक पार्ट है जिसको आप स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन कहते हैं. एंड शिफ्टिंग कल्टीवेशन इज आल्सो नोन एज द डिफरेंट नेम इन द डिफरेंट पार्ट ऑफ द कंट्री. जैसे कि अगर हम शिफ्टिंग कल्टीवेशन की बात करें, प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस की बात करें, तो इसको झूमिंग कल्टीवेशन के नाम से भी आपका जाना जाता है. झूमिंग कल्टीवेशन, व्हाट डू यू मीन बाय द झूमिंग कल्टीवेशन? झूमिंग कल्टीवेशन बेटा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है. झूमिंग कल्टीवेशन इज द शिफ्टिंग कल्टीवेशन, यानी कि जहां पे आप जो है कुछ टाइम के लिए जो है पेड़ों को जलाकर या काटकर खेती करने लायक बनाते हैं. जब तक उसकी फर्टिलिटी रहती है आप वहाँ पे आप खेती करते हैं. उसके बाद जो है उस लैंड को अबेंडन करके छोड़कर दूसरी जगह पर चले जाते हैं. तो सेम टाइप जो आपका झूमिंग कल्टीवेशन में होता है, यानी कि शिफ्टिंग कल्टीवेशन में आपका होता है. यहाँ पे आपका क्या होता है बेटा कि जो आपकी झूमिंग कल्टीवेशन है इट इज अ स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर. इसको हम जो है स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर के नाम से भी जो है जानते हैं. फार्मर क्लियर ए पैच ऑफ लैंड. इसमें किसान क्या करता है, एक
जो है लैंड के एक पैच को जो है आपका जो है क्लियर करता है। इसमें आपका क्या होता है, जैसे वो लैंड पैच को क्लियर करेगा बेटा, प्रोड्यूस सीरियल्स एंड अदर फूड क्रॉप्स टू सस्टेन देयर फैमिली। यानी कि यहाँ पे जो है आपका जो है फूड क्रॉप्स को वो ग्रोन करता है ताकि उसकी लाइफ की आजीविका जो है, उसकी जो फैमिली की जो आजीविका है वो चलती रहे। इस प्रकार से जो है व्हेन द सोइल फर्टिलिटी डिक्रीजेस, जब सोइल फर्टिलिटी आपकी डिक्रीज हो जाती है, फार्मर शिफ्ट एंड क्लियर अ फ्रेश पैच ऑफ लैंड फॉर कल्टीवेशन। किसान क्या करता है, आपका जो है किसान जो है वहां पे क्या करेगा, आपका जो है उस लैंड को जो है खाली कर देगा, उसको छोड़ देगा, वहां से शिफ्ट हो जाएगा और नया जो टुकड़ा जमीन का है उसको तैयार कर लेता है खेती करने के लिए। द सोइल फर्टिलिटी इज रिप्लेनिश थ्रू नेचुरल प्रोसेसेस। इस प्रकार से जो सोइल की जो फर्टिलिटी है वो नेचुरल प्रोसेसेस के थ्रू आपकी जो है डेवलप हो जाती है। इस प्रकार से जो है लैंड प्रोडक्टिविटी इज लो एज द फार्मर डोंट यूज फर्टिलाइजर और अदर मॉडर्न इनपुट्स। यानी कि इसमें क्या करता है किसान, इसमें जो किसान जो है फर्टिलाइजर का प्रयोग नहीं करता है, किसी भी मॉडर्न टेक्नोलॉजी का प्रयोग नहीं करता है, इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड फर्टिलाइजर का प्रयोग नहीं करता है, यानी कि बायोकेमिकल इनपुट्स का प्रयोग नहीं करता है, जिसकी वजह से आपका यहाँ पे जो लैंड प्रोडक्शन है वो बहुत कम होती है। और यही रीजन है कि इसको जो है प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग के नाम से जाना जाता है, केवल अपने परिवार के भरण पोषण के लिए जो है ये किया जाता है। जो झूमिंग कल्टीवेशन है बेटा आपका, इट इज वेरी फेमस इन दी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स। ये आपकी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में बहुत फेमस है, लाइक असम, मेघालय, मिजोरम एंड नागालैंड। पामुलू इन मणिपुर, दीपा इन बस्तर डिस्ट्रिक्ट ऑफ छत्तीसगढ़ एंड इन अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। इसको जो है अलग अलग जगहों पर अलग अलग नामों से भी जो है आपका जाना जाता है। हैव ए लुक हियर, आवर प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग इट इज नोन बाय द डिफरेंट नेम्स इन द डिफरेंट पार्ट ऑफ द कंट्री एज वेल एज डिफरेंट पार्ट ऑफ द वर्ल्ड। सो वट आर द डिफरेंट नेम्स ऑफ द झूमिंग कल्टिवेशन और शिफ्टिंग कल्टिवेशन और प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग, एक ही बात है बेटा तीनों की। तो क्या होती है बेटा, मिल्पा इट इज नोन एज मेक्सिको एंड सेंट्रल अमेरिका, कोनुको इन वेनेजुएला, रोका इन ब्राजील, मैसोल इन सेंट्रल अफ्रीका, लदांग इन इंडोनेशिया, रे इन वियतनाम, बेवार और दहिया इन मध्य प्रदेश, पोडू और पेंडा इन आंध्र प्रदेश, पमादबी और कोमान और ब्रिंगा इन ओडिशा, कुमारी इन वेस्टर्न घाट, वॉलर और वॉल्टर इन साउथ ईस्टर्न राजस्थान, खील इन हिमालयन बेल्ट एंड कुरुआ इन झारखंड। सो दीज आर द डिफरेंट नेम ऑफ झूमिंग कल्टीवेशन और शिफ्टिंग कल्टीवेशन और प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग इन द डिफरेंट पार्ट ऑफ द इंडिया एज वेल एज द डिफरेंट पार्ट ऑफ द वर्ल्ड। बात एक ही है बेटा, बट इट इज नोन एज द डिफरेंट नेम इन द डिफरेंट पार्ट ऑफ द कंट्री एंड द वर्ल्ड। एज आई टोल्ड यू इन दिस द प्रिमिटिव टूल्स मेथड आर यूज लाइक दिस, दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ द हाउ एंड हो एंड डाउ। सो दीज आर डिगिंग स्टिक ऑल्सो। सो इन दिस टाइप ऑफ द फार्मर दे बर्न द फॉरेस्ट और कट द फॉरेस्ट एंड मेक द लैंड एग्रीकल्चर एबल और एरेबल, सच टाइप्स ऑफ द थिंग। सो दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ द प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग और द झूमिंग कल्टीवेशन और द शिफ्टिंग कल्टीवेशन। नेक्स्ट इज अवर इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग, एज इट नेम इंडिकेट इंटेंसिव। यानी कि खेती तो ये भी जो आपकी सब्सिस्टेंस के लिए ही की जाती है, लाइवलीहुड के भी लिए की जाती है, लेकिन इसमें इंटेंसिव ये गहन तरीके से की जाती है, ज्यादा लोगों को एंगेज करके की जाती है, ज्यादा टेक्नोलॉजी का एंगेज करके की जाती है, और इसमें जो सरप्लस प्रोडक्शन होती है वो मार्केट में सेल कर दी जाती है। सो लेट्स डिस्कस अबाउट द इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग। इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग, दिस टाइप ऑफ फार्मिंग इज प्रैक्टिस्ड इन एरिया ऑफ हाई पॉपुलेशन प्रेशर ऑन लैंड।
यानी कि ये फार्मिंग जो है ऐसे एरिया में की जाती है जहां पर जो है हाई पॉपुलेशन आपकी होती है और लैंड के ऊपर ज्यादा प्रेशर आपका होता है। फॉर एग्जाम्पल नॉर्दर्न प्लेन ऑफ इंडिया, यानी कि जहां पे हम लोग रह रहे हैं, यहाँ पे आपने देखा होगा कि बहुत ज्यादा पॉपुलेशन है, यानी कि इंडिया की अप्रोक्सीमेटली आपकी जो है 50% जो पॉपुलेशन है वो 6 states में ही आपकी है। तो जिनमें से पंजाब, हरियाणा, यूपी, बिहार एंड वेस्ट बंगाल, ये आपके 5 state यहीं पे हैं आपके, और छठा है आपका महाराष्ट्र। तो अगर हम नॉर्दर्न प्लेन की बात करें, पंजाब, हरियाणा, यूपी, बिहार एंड वेस्ट बंगाल, दीज आर द पार्ट ऑफ द नॉर्दर्न प्लेन ऑफ इंडिया। तो यहाँ पे क्या है आपका, बहुत ज्यादा आपकी पॉपुलेशन है, बहुत ज्यादा पॉपुलेशन है। एज आई टोल्ड यू दैट 2/3 ऑफ द इंडियाज पॉपुलेशन स्टिल एंगेज इन द एग्रीकल्चर एक्टिविटी, इसलिए जो है लैंड के ऊपर प्रेशर ज्यादा है। तो यहाँ पे लोग क्या करते हैं, कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा इनपुट को डाल के ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन को गेन करने की कोशिश करते हैं। सो व्हाट इज हियर, इट्स लेबर इंटेंसिव फार्मिंग। ये जो आपकी लेबर इंटेंसिव फार्मिंग है, यानी कि इसमें आपको लेबर जो है ज्यादा चाहिए होती है। वेयर हायर डोसेज ऑफ बायोकेमिकल इनपुट्स, जहां पे हम जो है हायर डोजेज बहुत ज्यादा मात्रा में जो है बायोकेमिकल इनपुट्स का प्रयोग करते हैं, यानी कि इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, फर्टिलाइजर का बहुत ज्यादा प्रयोग करते हैं। क्यों? ताकि हमको जो है ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन मिल सके। एंड इरिगेशन आर यूज फॉर ऑब्टेनिंग हायर प्रोडक्शन, और साथ ही साथ हमने इरिगेशन के भी मेथड को जो है अलग अलग मेथड को डेवलप किया हुआ है ताकि हम जो है ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन को गेन कर सकें। यहाँ पे एक विशेष बात जो आपने ध्यान रखनी है, थ्रू इट्स राइट टू इनहेरिटेंस, यहाँ पे ज्यादा लेबर की जाती है, ज्यादा बायोकेमिकल इनपुट यूज किया जाता है आपका, इरिगेशन के मेथड डेवलप किए गए हैं। क्यों किए गए हैं? ताकि हम जो है ज्यादा से ज्यादा जो है प्रोडक्शन को गेन कर सकें। अब ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन गेन करने का मतलब क्या है? क्योंकि लैंड के ऊपर आपका ज्यादा प्रेशर है। वो क्यों है लैंड के ऊपर ज्यादा प्रेशर? क्योंकि हमारे यहाँ पे जो जमीन है, इट हैज बीन डिवाइडेड थ्रू द राइट टू इनहेरिटेंस, विरासत के आधार पर हमको जमीन मिली है। विरासत के आधार पर कैसे? फॉर एग्जाम्पल आपके ग्रैंडफादर है, आपके ग्रैंडफादर के पास जो है 20 acre लैंड है। वो 20 acre जो लैंड है, हो सकता है कि आपके ग्रैंडफादर के 4 संतानें हों, वो उन 4 संतानों में जो है 5 acre में आपकी डिवाइड हो गई। उसके बाद जो है हो सकता है कि आपके माता पिता के आप 2 संतान हों, तो वो आगे जो है फिर आपकी आप में डिवाइड हो जाएगी, 2.5 2.5 करके आपकी आ जाएगी। तो इस प्रकार से जो लैंड है उसका साइज जो है वो डिक्रीज होता जा रहा है, घटता जा रहा है, अनइकोनॉमिकल साइज होता जा रहा है। तो इस प्रकार से जो है विरासत के आधार पर हमको जमीन मिली है, लीडिंग टू द डिवीजन ऑफ अमंग सक्सेसिव जनरेशन, यानी कि जो हमारी जनरेशन आती है, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन को हम जो है ये लैंड देते हैं, हैज रेंडर्ड लैंड होल्डिंग साइज अनइकोनॉमिकल, जिससे जो लैंड साइज है वो अनइकोनॉमिकल हो गया है, छोटा होता जा रहा है। यानी कि कहां तो आपके ग्रैंडफादर के पास 20 acre लैंड थी और कहां आपके पास केवल 2.5 acre लैंड ही बची। तो आप क्या करोगे उस 2.5 acre लैंड से ज्यादा प्रोडक्शन को गेन करने की कोशिश करोगे, क्योंकि आपके पास आजीविका का कोई और साधन नहीं है। तो इसलिए आप ज्यादा से ज्यादा फर्टिलाइजर का प्रयोग उसमें करोगे, ज्यादा से ज्यादा इरीगेशन का आप उसमें प्रयोग करोगे, अच्छे बीजों का प्रयोग आप करोगे, ताकि ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन आपको मिल सके। यानी कि आप अपने परिवार का भी भरपेट आप परिवार का जो है पेट भर सकें, आप अपने परिवार का भरण पोषण कर सकें, साथ ही साथ जो सरप्लस प्रोडक्शन है, एक्स्ट्रा जो प्रोडक्शन है उसको मार्केट में सेल कर सके, ताकि आपको जो है बेनिफिट हो सके। और ये सारे का सारा सेम सिस्टम जो है हमारे यहाँ पे चला हुआ। आपने देखा होगा किसान जो है यहाँ पे जो है राइस और वीट की कल्टिवेशन करते हैं, जो उनकी परिवार की रिक्वायरमेंट होती है उसको अपने घर पे रख के बाकी की जितनी भी प्रोडक्शन है वो आपकी जो है मार्केट में, मंडी में जो है बेच दी जाती है। सो इसीलिए जो है लैंड का जो साइज है वो अनइकोनॉमिकल आपका होता जा रहा है। द फार्मर कंटिन्यूज टू टेक मैक्सिमम आउटपुट, किसान जो है अपनी इस अनइकोनॉमिकल साइज से, छोटी लैंड से जो है ज्यादा से ज्यादा इनपुट को गेन करने की कोशिश करता है फ्रॉम द लिमिटेड लैंड, इस लिमिटेड लैंड से, एंड इन द एब्सेंस ऑफ ऑल्टरनेटिव सोर्स ऑफ लाइवलीहुड। वो ऐसा क्यों करता है? क्योंकि उसके पास जो है अपनी आजीविका कमाने का, अपनी लाइवलीहुड कमाने का दूसरा साधन नहीं है, यानी कि वो सीधे का सीधा जो है एग्रीकल्चर के ऊपर ही डिपेंड है। वो जो है कहीं पे भी जो है सेकेंडरी सेक्टर और टर्सरी सेक्टर से इन्वॉल्व नहीं है। सो दस देर इज इनॉर्मस प्रेशर ऑन एग्रीकल्चर लैंड। तो इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग में जो है
लैंड के ऊपर जो है आपका ज्यादा प्रेशर होता है. सो दिस इज अवर इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग. सो वी हैव डिस्कस द टू, द वेरी फर्स्ट इज प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग, सेकंड इज इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग. नेक्स्ट इज अवर कॉमर्शियल फार्मिंग. द लास्ट टाइप ऑफ द फार्मिंग इज द कॉमर्शियल फार्मिंग. एज इट नेम इंडिकेट, दिस फार्मिंग इज जस्ट डन फॉर द कॉमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू और बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू. यानी कि यहाँ पे जो फार्मिंग की जाती है वो केवल और केवल बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से की जाती है, व्यापार के पॉइंट ऑफ व्यू से की जाती है. सो यहाँ पे क्या की, ये कैसे आपकी उन दोनों से डिफरेंट है, यूज ऑफ हायर डोसेज ऑफ मॉडर्न इनपुट. यहाँ पे हायर डोसेज ऑफ मॉडर्न इनपुट का प्रयोग किया जाता है, जैसे कि HYV सीड, हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स, केमिकल फर्टिलाइजर, इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड्स, मॉडर्न टेक्नोलॉजी. यानी कि जितनी भी आपकी मॉडर्न टेक्नोलॉजी है वो कॉमर्शियल फार्मिंग में आपकी प्रयोग की जाती है, क्योंकि इसका सीधा सा पर्पज है बेटा आपका कि ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट कमाना, ज्यादा से ज्यादा कॉमर्शियलाइजेशन करना. डिग्री ऑफ कॉमर्शियलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर चेंजेस फ्रॉम वन रीजन टू अनदर रीजन. अब जो कॉमर्शियलाइजेशन की जो डिग्री है उसका जो अमाउंट है, इट चेंजेस फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस और वन रीजन टू अनदर रीजन. अब आप कहेंगे सर ये कैसे हो सकता है, इसके पीछे बहुत से कारण है. फॉर एग्जाम्पल हम अपने पंजाब और हरियाणा का ही एग्जाम्पल देते हैं. अगर आप पंजाब और हरियाणा की स्टडी करें एग्रीकल्चर की, सो इन द पंजाब एंड हरियाणा मोस्टली वी प्रोड्यूस द राइस एंड वीट. सो द राइस दैट वी आर प्रोड्यूसिंग इन द पंजाब एंड हरियाणा, इट इज जस्ट फॉर द कॉमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू. वी जस्ट सेल ऑल द प्रोडक्शन इन द मार्केट, बट इन ओडिशा दैट राइस इज जस्ट फॉर द सब्सिस्टेंस. लेकिन ओडिशा में जो आपका राइस कल्टिवेट किया जाता है वो केवल अपना पेट भरने के लिए किया जाता है, अपनी आजीविका को कमाने के लिए किया जाता है. जबकि हमारे हरियाणा में जो राइस कल्टिवेशन आपकी की जाती है वो केवल और केवल कॉमर्शियलाइजेशन के लिए की जाती है. तो आपकी जो है कॉमर्शियलाइजेशन की जो डिग्री है वो वन रीजन टू अनदर रीजन अलग होगी. साथ ही साथ हम यहाँ पे ये भी ध्यान रखते हैं कि जो क्रॉप आपके एक रीजन में हो रही है, व्हाट इज द डिमांड ऑफ दैट क्रॉप. फॉर एग्जांपल इट इज द डोमेस्टिक डिमांडेड और द इंटरनेशनल डिमांडिंग. फॉर एग्जांपल टी इन असम, जो टी इन असम है इट इज ऑल्सो द डोमेस्टिक डिमांडिंग एज वेल एज द इंटरनेशनली डिमांडेड. ऐसे ही आपका साउथ इंडिया में आपकी जो स्पाइसीज हैं आपके, वो आपके जो इंटरनेशनल डिमांडेड हैं आपके. ऐसे ही जो आपका वेस्ट बंगाल है जहाँ पे आपकी जूट कल्टीवेशन होती है, दैट इज द इंटरनेशनल डिमांडेड. ऐसे ही आपका महाराष्ट्र और गुजरात में जो कॉटन आपकी ग्रो होती है, दैट इज द इंटरनेशनल डिमांडेड. तो हम यहाँ पे ये भी देखते हैं कि आपकी जो डिमांड है वो डोमेस्टिक है या डोमेस्टिक और इंटरनेशनली दोनों है. तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से उसकी जो डिग्री ऑफ कॉमर्शियलाइजेशन है, उसका अमाउंट ऑफ कॉमर्शियलाइजेशन जो है वो आपका निश्चित किया जाता है, वो चेंज हो जाता है. कॉमर्शियलाइजेशन में सबसे ज्यादा जो आपकी क्रॉप्स आती हैं, दैट आर द प्लांटेशन क्रॉप. सो प्लांटेशन इज ऑल्सो ए टाइप ऑफ द कॉमर्शियल फार्मिंग वेयर अ सिंगल क्रॉप इज ग्रोन ऑन अ लार्ज एरिया. यानी कि जो प्लांटेशन जो आपकी क्रॉप है, इसमें हम क्या करते हैं कि एक सिंगल क्रॉप को जो है ग्रो करते हैं लार्ज एरिया के ऊपर. ऑल द प्रोड्यूस इज यूज एज रॉ मटेरियल इन द इंडस्ट्री. तो इसका जो मेन पर्पज है वो कॉमर्शियलाइजेशन है. तो यहाँ पे जितनी भी आपकी प्रोडक्शन होती है उसको एज ए रॉ मटेरियल जो है आपकी डिफरेंट इंडस्ट्री में यूज किया जाता है. यानी कि वो डिफरेंट इंडस्ट्री में आपकी यूज होती है. जैसे कि कॉटन है बेटा आपका, कॉटन जो है कॉटन क्लोथ इंडस्ट्री में आपका यूज किया जाता है. रबड़ है आपकी, रबड़ इंडस्ट्री में यूज की जाती है. टी इंडस्ट्री में यूज की जाती है. शुगर केन आपका, शुगर केन इंडस्ट्री में यूज किया जाता है. यानी कि अलग अलग जो कॉमर्शियलाइजेशन जो फार्मिंग है वो अलग अलग इंडस्ट्री के लिए जो है रॉ मेटीरियल का कार्य करती है. फॉर एग्जाम्पल इन इंडिया टी, कॉफी, रबर, शुगर केन, बनाना एटसेट्रा आर द इम्पोर्टेंट प्लांटेशन क्रॉप. जैसे कि यहाँ पे आपका कहा गया था कि डिग्री ऑफ कॉमर्शियलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर चेंजेस फ्रॉम वन रीजन टू अनदर रीजन. तो आपका ये भी डिपेंड करता है कि एक रीजन में पर्टिकुलर कौन सी क्रॉप आपकी होती है. जैसे कि टी इन असम एंड वेस्ट बंगाल एंड ऑल्सो इन द कर्नाटका नीलगिरी हिल्स. ऐसे ही आपका कॉफी इन कर्नाटका, तमिलनाडु एंड केरला रीजन इन द नीलगिरी हिल्स. रबर इन कर्नाटका, शुगर केन इन यूपी, बिहार एंड द तमिलनाडु, बनाना इन कर्नाटका रीजन. ऐसे ही आपका मैंगो इन महाराष्ट्र रीजन, ऑरेंज इन द महाराष्ट्र रीजन, कॉटन इन गुजरात एंड महाराष्ट्र रीजन, राइस इन वेस्ट बंगाल रीजन, बिहार रीजन,
jute in our West Bengal region. Okay, so these are the different types of the crops that grown in the different region. लेकिन आपने देखा होगा कि इनमें से बहुत सी ऐसी क्रॉप हैं जो आपकी प्लांटेशन नहीं है, जैसे कि आपकी कॉटन है, कॉटन आपकी प्लांटेशन क्रॉप नहीं है, जूट है आपका प्लांटेशन क्रॉप नहीं है, लेकिन ये भी आपकी कॉमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू से ही ग्रो की जाती है, इसलिए हम इनको कॉमर्शियल क्रॉप में ही जो है इंक्लूड करते हैं. टी इन असम एंड नॉर्थ बंगाल, कॉफी इन कर्नाटक एंड सम इम्पोर्टेंट प्लांटेशन ग्रोन इन दीज स्टेट, यानी कि अलग अलग स्टेट में आपकी अलग अलग जो क्रॉप्स हैं वो आपकी ग्रो की जाती हैं, और डिपेंड करता है कि वो क्रॉप किस पॉइंट ऑफ व्यू से ग्रो की जा रही है. जैसे कि सुगर केन है, यूपी में आपका ग्रो किया जाता है, मोस्टली आपका जो है कॉमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू से किया जाता है. जूट वेस्ट बंगाल में आपका कॉमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू से किया जाता है. कॉटन महाराष्ट्र में आपकी कॉमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू से की जाती है. सो दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ द कॉमर्शियल फार्म. एज द प्रोडक्शन इज मेनली फॉर मार्केट, जैसे कि आपको पता है कि जितनी भी आपकी प्रोडक्शन होती है, जितना भी आपका उत्पादन होता है, वो सारे का सारा जो है प्रोडक्शन जो है वो आपकी मार्केट के लिए की जाती है, इंडस्ट्री के लिए की जाती है. सो हेयर वी नीड द वेल डेवलप्ड नेटवर्क ऑफ ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन. तो यहाँ पे हमको जो है वेल डेवलप्ड नेटवर्क ऑफ ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन की आवश्यकता होती है. कनेक्टिंग द प्लांटेशन एरिया, जो हमारे प्लांटेशन एरिया को कनेक्ट करे. प्रोसेसिंग इंडस्ट्री, इंडस्ट्रीज की प्रोसेसिंग की जो रिक्वायरमेंट है उसके लिए जो है आपका रिस्पॉन्सिबल रहे. और मार्केट प्ले एन इम्पोर्टेंट रोल इन दी डेवलपमेंट, क्योंकि जो मार्केट है वही डेवलपमेंट में आपका इम्पोर्टेंट रोल को प्ले करती है. सो दिस इज द कॉमर्शियल फार्मिंग. आज बेटा आपके 3 क्वेश्चन बने हैं, वैसे तो क्वेश्चन आपके 6 बने हैं. द वेरी फर्स्ट इज व्हाट आर द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग. सेकेंड इज व्हाट आर द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग. थर्ड व्हाट आर द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ कॉमर्शियल फार्मिंग. 3 क्वेश्चन ये. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बनता है व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग एंड इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग. दूसरा आपका क्वेश्चन बनता है व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग एंड कॉमर्शियल फार्मिंग. और 6th क्वेश्चन आपका बनता है व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग एंड कॉमर्शियल फार्मिंग. जब आप करेक्टरिस्टिक्स इनकी लर्न करेंगे तो आपको सारे के सारे क्वेश्चन ऑटोमेटिकली लर्न हो जाएंगे. सो दीज आर द रीजन वेयर द कॉमर्शियल क्रॉप्स आर ग्रोन. दीज आर ग्रोन इन द पंजाब, हरियाणा, यूपी, बिहार, असम रीजन, मणिपुर रीजन, ओडिशा रीजन, महाराष्ट्र रीजन, गुजरात रीजन, आंध्र प्रदेश रीजन, कर्नाटक रीजन, तमिलनाडु रीजन, केरला रीजन. दीज आर द डिफरेंट प्लेसेस वेयर द कॉमर्शियल क्रॉप्स आर ग्रोन. इन दीज वी यूज द डिफरेंट मॉडर्न टेक्निक्स ऑफ द फार्मिंग, यानी कि मॉडर्न फार्मिंग हम जो है यहाँ पे यूज करते हैं, मॉडर्न टेक्नोलॉजी यहाँ पे यूज की. बनाना का यहाँ पे एग्जांपल दिया है, दैट इज द प्लांटेशन क्रॉप्स लाइक दिस. सो दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ द फार्मिंग. सो दिस इज इनफ फॉर टुडे. वी जस्ट डिस्कस द डिफरेंट टाइप ऑफ द फार्मिंग हियर. सो माय डियर स्टूडेंट्स, इफ यू हैव एनी डाउट इन दीज डिफरेंट टाइप्स ऑफ द फार्मिंग, यू कैन कन्वे मी द मैसेजेस. एंड स्टिल इफ यू वॉन्ट टू आस्क एनीथिंग, यू कैन आस्क मी राइट नाउ. ओके, ओके बेटा, थैंक यू, हैव अ नाइस डे, गॉड ब्लेस यू ऑल बेटा. बट स्टिल इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम यू कैन कन्वे मी द मैसेज. गॉड ब्लेस यू बेटा. ओके बेटा, थैंक यू बेटा, हैव अ नाइस डे, स्टे हेल्दी बेटा.